Assalamualaikum students, welcome all of you in the class. Today in our video class we're going to do some audible and inaudible sounds from the chapter sound of class 8th. So let's proceed. So what are audible and inaudible sounds? ये होते क्या हैं? As you can see here in the image, I have made a distinction between them. ऑडिबल साउंड्स वो वाली साउंड्स होती हैं विच वी कैन हेयर, जो हम सुन सकते हैं, जो हमें सुनाई देती है, हमारे कानों तक जो आवाज़ आती है, दैट वी कॉल एन ऑडिबल साउंड. एंड इनऑडिबल साउंड्स आर दोज साउंड्स विच वी कैन नॉट हेयर, जो हम नहीं सुन सकते. एग्जाम्पल क्या है अब ऑडिबल साउंड्स की? साउंड्स विद फ्रीक्वेंसी फ्रॉम 20 हर्ट्स टू 20,000 हर्ट्स, यानी इस रेंज की साउंड्स जो हैं, इस फ्रीक्वेंसी की साउंड्स जो हैं वो हम सुन सकते हैं, वो हमारे कानों तक पहुंच सकती है. सो उनको हम ऑडिबल साउंड्स कहते हैं. हेयर फ्रीक्वेंसी विच इज़ दैट डिटर्मिन्स द पिच ऑफ अ साउंड, यानी कि श्रिलनेस या कितनी वाइब्रेशन है साउंड में, दैट्स कॉल्ड फ्रीक्वेंसी. और उस फ्रीक्वेंसी में 20 हर्ट्स टू 20,000 हर्ट्स में जो आते हैं वो साउंड्स हम सुन पाते हैं. एंड ऑन दी अदर हैंड इनऑडिबल साउंड्स जो होते हैं वो फ्रीक्वेंसी लाइक लेस दैन 20 हर्ट्स या मोर दैन 20,000 हर्ट्स में आते हैं, यानी बहुत कम फ्रीक्वेंसी वाले साउंड्स जो हमारे कानों तक नहीं पहुंच पाती है, या बहुत ज़्यादा तेज़ फ्रीक्वेंसी वाले साउंड्स जो कि हम डिटेक्ट नहीं कर पाते हैं. सो दिस इज़ द डिफरेंस बिटवीन ऑडिबल एंड इनऑडिबल साउंड्स. So as we all know that we need a vibrating body for the production of sound, यानी sound की production के लिए, sound produce करने के लिए we need to have a vibrating body. So इसका क्या मतलब है? इसका क्या ये मतलब है कि can we hear the sound of all vibrating bodies? The fact is कि जो frequencies less than 20 vibrations per second होती हैं, per hertz होती हैं, that cannot be detected by the human ear, वो हम नहीं सुन पाते हैं. And on the other hand, जो frequencies में आते हैं like 20,000 vibrations per second, वो भी audible नहीं होती है human ear की. So human ear के लिए जो range of audible frequency है, that is roughly from 20 to 20,000 hertz. तो इसमें जो है बहुत सारे एनिमल्स जो हैं दैट दोज कैन हेयर द साउंड ऑफ फ्रीक्वेंसी हायर दैन 20 हर्ट्स 20,000 हर्ट्स. वो उस फ्रीक्वेंसी वाली इसमें जो साउंड्स प्रोड्यूस होती हैं वो सुन पाते हैं. सो उनमें से जो एनिमल्स हैं दे आर लाइक डॉग्स हैज़ दिस एबिलिटी. एंड द पुलिस जो है दैट यूज़ हाई फ्रीक्वेंसी विसल्स विच डॉग्स कैन हेयर बट ह्यूमंस कैन नॉट. सो इसमें वो वाले एनिमल्स आते हैं. एंड अल्ट्रासाउंड इक्विपमेंट जो हैं दैट इज़ क्वाइट फैमिलियर टू अस फॉर इन्वेस्टिगेटिंग या ट्रैकिंग मैनी मेडिकल प्रॉब्लम्स, वो इन फ्रीक्वेंसी पर वर्क करते हैं जिनकी की फ्रीक्वेंसी हायर दैन 20,000 हर्ट्स होती है. There is also one more thing you need to learn, that is the perception of sound, यानी हम perceive कैसे करते हैं sound को. Like different sounds जो हैं that they are perceived differently by human brain, यानी कि the sense of hearing जो है that is important for all organisms, all living organisms including the human beings. So जो ये sound है this is used to detect danger, to hunt, to navigate the way, आपको रास्ता दिखाने के लिए, and most commonly it is used to communicate with other beings. This is the perception of sound. And nowadays many जो technologies होती हैं that have been invented, जिसकी वजह से हम जो हैं that allow us to record sounds. So not only record but sounds can also be generated and transmitted with the help of technologies. So कुछ साउंड्स जो हैं दे आर अनप्लेजेंट टू हेयर एंड इज़ टर्म्ड एज नॉइज़, यानी वो साउंड्स जो हमारे कानों को अच्छी नहीं लगे उनको हम नॉइज़ कहते हैं. शोर जिसका कि नाम है.
सो नॉइजेज जो हैं दे आर एक्चुअली अनवांटेड साउंड्स एंड इन मोर टेक्निकल टर्म्स अगर हम कहें तो नॉइजेज जो हैं दैट नॉइजेज आर दोज फैक्टर्स विच हिंडर द डिज़ायरेबल कंपोनेंट्स जो हमारे कानों के लिए ज़रूरी है. एंड टू स्टडी या इसको अगर हम एनालिसिस करके देखें तो साउंड वेव जो है दैट हैज़ 6 फैक्टर्स जो हैं जो कि कंसिडर किए जाते हैं उनमें. तो वो 6 फैक्टर्स जो हैं लाइक पिच है, लाउडनेस है, ड्यूरेशन है, लोकेशन इन स्पेस है और 3 डायमेंशनल और स्पेशियल लोकेशन है या सोनिक टेक्सचर एंड टिम्बर भी है. सो इस वक्त हम देख रहे हैं कि जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है दैट इज़ नॉइज़ एंड म्यूज़िक. इन दो चीज़ों को डिफ्रेंशिएट करना. सो हेयर इन दिस इमेज यू कैन डिटेक्ट कि म्यूज़िकल साउंड्स जो है वो हमारी कानों तक जो है वो कैसे पहुंचती है. मतलब वी कुड ईजिली परसीव द म्यूज़िकल साउंड. बट ऑन द अदर हैंड इफ़ यू लुक एट द ग्राफ ऑफ नॉइज़ तो नॉइज़ में आप देख सकते हैं कि कितना कंजेशन है, कितना क्योस है. तो दिस इज़ परसीव्ड नॉट वेरी गुड थ्रू आवर ears to our ears. So here you can see the difference. Noise जो है sounds which is not pleasant to ears, वो जो हमारे कानों को अच्छी नहीं लगती है that's called noise. On the other hand, sound which is pleasant to ears is music. In this vibrations are not regular. इसमें आप देख रहे हैं इस ग्राफ में कि वाइब्रेशंस जो हैं दे आर नॉट रेगुलर. वो क्योटिक हैं, वो एक कन्फ्यूजन से भरे हैं, इधर उधर ऊपर नीचे ऊपर खाबड़ है. एंड ऑन दी अदर हैंड आप देखेंगे कि म्यूज़िक में जो है म्यूज़िक में वाइब्रेशंस रेगुलर हैं, कभी ऊपर नीचे हैं, लेकिन ये तो नोट्स की वजह से हैं. अदरवाइज जो ग्राफ है इसका दैट्स क्वाइट क्लीन. एंड एग्जाम्पल ऑफ नॉइज़ जो है दैट इज़ द साउंड्स ऑफ व्हीकल. जो भी कोई गाड़ियाँ वगैरह चलती हैं तो उनकी जो वो हॉर्न्स होती हैं वो हमारे कानों तक जब पहुंचती है तो दैट इज़ सो वेरी इरिटेटिंग. एंड ऑन दी अदर हैंड जो म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स हम बजाते हैं या जो हम म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स प्ले करते हैं या सुनते हैं तो दैट इज़ क्वाइट अम्यूजिंग एंड दैट्स क्वाइट गुड, प्लेजेंट टू आवर ears. So this is the difference between music and noise. Hope you understand this. Now अब अगर हम बात करें जो फैक्टर्स कंसिडर किए जाते हैं फॉर साउंड तो उनमें सबसे पहले पिच है. एज यू कैन सी इन द इमेज मैंने ये सारी डिफरेंसेस, मैंने सारे जो टर्म्स हैं इनकी डेफिनेशंस आपको दे दी हैं ताकि आप इनको पढ़ें और आपको समझ सकें. आप ये जो डेफिनेशंस हैं जो सारे जो फैक्टर्स हैं साउंड के ये आपकी समझ में आए बिकॉज दीज आर इम्पॉर्टेंट एंड फॉर्म द बेसिस ऑफ साउंड. सो सबसे पहले इसमें पिच है. द पीरियोडिक नेचर ऑफ वाइब्रेशंस विच बिल्ड अ साउंड वेव इज़ नोन एज पिच. इट कुड बी हाई पिच और लो पिच डिपेंडिंग अपॉन द फ्रीक्वेंसी. यानी पिच जो है दैट इज़ कि किस हद तक ये जो साउंड है ये वाइब्रेशंस प्रोड्यूस करती है. तो दैट डिपेंड्स ऑन द कंटेंट ऑफ साउंड. तो उस साउंड में हाई पिच हो सकता है एंड लो पिच हो सकता है, वो फ्रीक्वेंसी पर डिपेंडेंट है. दूसरा है ड्यूरेशन ऑफ साउंड. अब साउंड की जो ड्यूरेशन है दैट इज़ आइडेंटिफाइड व्हेन वी कैन फर्स्ट हेयर द साउंड और व्हेन द साउंड स्टार्ट्स टिल द टाइम व्हेन वी कैन नॉट हेयर द साउंड एनी मोर और व्हेन द साउंड स्टॉप्स. यानी ड्यूरेशन ऑफ साउंड कुड बी लॉन्ग और शॉर्ट. यानी जो आवाज़ हम इस वक्त सुन रहे हैं वो कहाँ तक जाके हमारे कानों तक पहुंच सकती है और हम उसको कहाँ तक सुन सकते हैं. दैट इज़ द ड्यूरेशन टाइम गैप ऑफ द साउंड. ये लॉन्ग भी हो सकता है और ये शॉर्ट भी हो सकता है. उसके बाद आता है लाउडनेस ऑफ साउंड. व्हेन वी हेयर अ साउंड द nerves which help us in hearing or the nerves which are present in our auditory system are stimulated. यानी जब हमारे दिमाग तक, हमारे ब्रेन की नर्व्स तक साउंड की आवाज़ जो है, साउंड जो है वो पहुंचती है, दैट हेल्प्स अस इन हेयरिंग. और द नर्व्स विच आर प्रेजेंट इन आवर ऑडिटरी सिस्टम वो स्टिमुलेट होती है, वो एक्टिवेट होती है. सो लाउडनेस इज़ what is defined as the total number of such stimulation of the auditory nerves over a cycle or time period.
यानी ऑडिटरी नर्व्स तक हमारी जो साउंड्स हैं उनकी जो वाइब्रेशंस है वो पहुंचती है, साउंड प्रोड्यूस होती है, एंड वी कुड हेयर द साउंड, वी कुड परसीव द साउंड. तो दैट इज़ द लाउडनेस ऑफ साउंड. और ये किस टाइम पीरियड तक होगा, कितने साइकिल तक होगा, दैट इज़ कॉल्ड द लाउडनेस ऑफ साउंड. टिम्बर. Another property, that is the quality of various sounds, is referred to as timbre. Examples are thudding sound that a hard solid like a rock makes when it hits the ground, यानी आवाज़. और quality. Quality मतलब for example कोई like ग्लास ज़मीन पे टूट गया तो उसकी एक अलग आवाज़ निकलेगी. वही ग्लास अगर हम मार्बल पे तोड़ेंगे या सीमेंट पे तोड़ेंगे तो उसकी एक अलग आवाज़ निकलेगी. सो दीज आर द साउंड्स दैट आर प्रोड्यूस्ड. उसमें जो क्वालिटी होगी वो हमें कैसा सुनाई देगा, श्रिल सुनाई देगा या ढम सुनाई देगा, तो दैट इज़ द टिम्ब्र. सोनिक टेक्सचर क्या होता है? द डिफरेंट नंबर ऑफ डिफरेंट सोर्सेज ऑफ साउंड एंड द वे दे इंटरेक्ट विद ईच अदर इज टर्म्ड एज सोनिक टेक्सचर. यानी फॉर एग्जाम्पल अगर हम दो तरीके के इंस्ट्रूमेंट्स को प्ले करेंगे या दो तरीके की साउंड्स प्रोड्यूस करेंगे तो द डिफरेंट नंबर ऑफ साउंड्स जो हैं ऑफ फ्रॉम डिफरेंट सोर्सेज, और वो आपस में इंटरेक्ट कैसे करेंगे, वो आपस में कैसे मिक्सअप होंगे, दैट इज़ द सोनिक टेक्सचर. फिर वो किस तरीके का साउंड प्रोड्यूस करेंगे, किस तरीके का सॉन्ग बनाएंगे, किस तरीके की उसमें रिदम आएगी, दैट इज़ कॉल्ड द सोनिक टेक्सचर. एंड सोनिक टेक्सचर में एक और चीज़ होती है कि इट्स नॉट बिकॉज ओनली वन साउंड, मतलब इट्स प्रोड्यूस्ड बाय मिक्सिंग different sources of sound, different types of sound. That makes the sonic texture. Spatial or space location. Space location is defined as the location of the sound waves in space, considering the different geometrical axes x, y and z, यानी कि g, f, g. तो ये इसको आप छोड़ दें, इट्स क्वाइट डीप एंड इट नीड्स टू लर्न डीपली. सो फिलहाल आप इतने याद रखें कि सोनिक टेक्सचर है, टिम्बर है, लाउडनेस, ड्यूरेशन, पिच ऑफ द साउंड. सो दीज आर ऑल द फैक्टर्स विच आर टू बी कंसिडर्ड फॉर प्रोड्यूसिंग द साउंड which we could hear, which our ears could perceive. So hope आपने ये ऑडिबल साउंड्स एंड इनऑडिबल साउंड्स, डिफरेंस बिटवीन नॉइज़ एंड म्यूज़िक एंड डिफरेंट टाइप ऑफ परसेप्शन ऑफ साउंड्स जो हैं अंडरस्टैंड कर लिया होगा. सी यू इन द नेक्स्ट क्लास. टिल देन टेक केयर. अल्लाह हाफिज़.